अस्सलामुअलैकुम। माशाल्लाह खूबसूरत भाई जानवर ने अबलक और चोलस्तान ने हर तरह का माल एक एक बचड़ा करके दिखाएंगे इंशाल्लाह। फैसल कैटल फार्म के नाम पे चैनल बना हुआ है। माशाल्लाह खूबसूरत जानवर ने टोटल भाई जानवर ने मंडी कर दे शेखवान मंडी मुल्तान लुडन मंडी का माशाल्लाह माल तैयार हो रहा है। खूबसूरत जानवर ने स्क्रीन उत्ते नंबर होएगा असलम भाई का, जिस भाई ने रब्ता करना वो कराची रहते हैं। असलम भाई कनेक्ट कर सकते हैं, जो भी भाई उससे रब्ता करना चाहता है तो कनेक्ट कर सकता है। एक एक बछड़े की इंशाल्लाह वीडियो दिखाएंगे आपको। माशाल्लाह अबलक बछड़ा है, खूबसूरत बछड़ा, कोई एबनॉक्स नहीं है। दो दांत टोटल माल, एक दो बछड़े पक्के खीरे, बाकी दो दांत टोटल बछड़ा। माशाल्लाह खूबसूरत अबलक बछड़ा है। डिमांड हो रही है इसकी 4.5 लाख रुपया। फाइनल हो जाएगा, ये हो जाएगा 3,85,000 का, क्योंकि मंडियों में डिमांड इसी तरह करते हैं। ये बछड़ा खूबसूरत है माशाल्लाह। ये बछड़ा हो जाएगा 3,65,000 का। और खूबसूरत बछड़े ने एक एक बछड़े के खाते आपको, कोई ऐब नुक्स नहीं है। टोटल दो दांत बछड़े हैं। खूबसूरत बछड़े ने जिस भाई ने रब्ता करना कनेक्ट करना असलम भाई से कर सकता है। असलम भाई का स्क्रीन के ऊपर नंबर है, वो कराची रहते हैं। और जानवर खूबसूरत है, 4 मन से लेकर 6 मन से क्रॉस तक बछड़े, कोई ऐब नुक्स नहीं। टोटल 2025 वाले और अच्छे नाफ झालर वाले। और खूबसूरत बछड़े माशाल्लाह, अच्छी क्वालिटी वाले, अच्छी नाफ झालर वाले, कोई ऐब नुक्स नहीं है। जिस भाई ने रब्ता करना है स्क्रीनशॉट भेज देगा, उसका रेट बता देंगे इंशाल्लाह। बिल्कुल प्यार मोहब्बत होएगी। माशाल्लाह खूबसूरत जानवर है।